الرحمن الرحیم لیٹس اسٹارٹ آف آر ڈسکشن ود دا نیکسٹ سب سیکشن وچ از اباؤٹ تھری آرگنائز وچ آر کمپیریبل ود ایچ ادر اور ان کو ہم اسٹڈی بھی کمپیریبل وے میں ہی کریں گے. اس میں فرسٹ آف آل وی ہیو گاٹ دا پیروکسیسومز دین دا گلاکسیسومز اینڈ دا لائسوسومز. سو ان کے بارے میں کچھ کویشچنز ہیں ہمارے پاس. یہ فور آپشنز ہیں. اے آپشن از لائسوسومز, بی آپشن از پیروکسیسومز, سی آپشن از گلاکسیسومز اینڈ ڈی آپشن از پیروکسیسومز اینڈ گلاکسیسومز. اس میں ہمارے پاس یہ فرسٹ اسٹیٹمنٹ ہے, ایسڈ فاسفیٹیزز اینڈ سیورل ادر ہائیڈرولیٹک اینزائمز آر پریزنٹ ان. بیسٹ رسپانس ٹو دس کوشچن وڈ بی الفا, لائسوسوم کے ساتھ یہ ایسوسیٹیڈ ہے. اس کے بعد پھر اینزائمز سچ ایز آکسیڈیزز اینڈ کیٹالیسز آر پریزنٹ ان, تو یہ پروکسیسومز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے. اور اس کے بعد پھر وچ آف دا فالوئنگ آرگنائز کنٹین انزائمز آف گلاکسیلیٹ سائیکل. نام بھی اس کا ڈپکٹ کر رہا ہے بائی دا وے کہ یہ گلاکسیسومز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں. سو بیسٹ رسپانس ٹو دس کوشچن وڈ بی چارلی. ایک اور کوشچن ہے ہمارے پاس, آل آر فنکشنز آف لائسوسومز ایکسیپٹ, ان میں سے کون سا لائسوسومز کا فنکشن نہیں ہے. اس میں فیگوسائٹوسس, یو آل نو دیٹ فیگوسائٹوسس از انجیسشن آف سالڈ مٹیریلز ان ٹو دا سیل, اور یہ کس کا فنکشن تھا؟ دس واز دا فنکشن آف دا سیل ممبرین. سو فیگوسائٹوسس بیسیکلی یہ سیل ایٹنگ ہے, یہ سیل ایٹنگ ہے اور یہ فنکشن ہے کس کا؟ سیل ممبرین کا فنکشن ہے. اور اس کے بعد پھر آٹوفیگی. آٹوفیگی کیا ہے؟ آٹوفیگی یہ سیلف ایٹنگ آف دا سیل ہے, سیلف ایٹنگ, رائٹ. جیسے اگر کوئی مائٹوکونڈریا ہے وہ ورن آؤٹ ہو گیا ہے اور اب اس کو ریموو کرنا ہے, اس کے لیے آف کورس آٹوفیگی کیری آؤٹ کرنی ہوگی, اور یہ کس کا فنکشن ہے؟ یہ لائسوسومز کا فنکشن ہے. اسی طرح سے نیکسٹ ہمارے پاس ہے اپوپٹوسس. تو جو اپوپٹوسس ہے, اپوپٹوسس سے مراد ہے سیل سوسائڈ. سم ہاؤ پروگرامڈ وے میں سیل سوسائڈ کمٹ کرتا ہے, اور سیل سوسائڈ کمٹ کرنے کے لیے بھی جو آرگنائز کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, اگین دے آر دا لائسوسومز. اسی طرح سے ڈی جنریشن آف سیل میں بھی سم ہاؤ جو لائسوسومز ہیں یہی انوالوڈ ہیں. سو اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ آٹوفیگی اور اپوپٹوسس اور ڈی جنریشن, یہ سارے کے سارے فنکشنز ہیں کس کے؟ لائسوسومز کے. صرف لائسوسوم کا اگر فنکشن کوئی نہیں ہے, دیٹ از دا فیگوسائٹوسس. سو بیسٹ رسپانس ٹو دس کوشچن از الفا. اب ہم ان آرگنائز کے لیے ایک ٹیبل کنسٹرکٹ کرتے ہیں. سو فرسٹ آف آل لیٹ می اورینٹ یو ٹورڈز دس ٹیبل. اس میں ایکسٹریم لیفٹ کالم میں فیچرز ہیں آف دی ریسپیکٹیو آرگنائز, اور سیکنڈ کالم میں لائسوسومز کو ہم ڈسکس کریں گے, تھرڈ کالم میں ہمارے پاس پروکسیسومز ہیں, اور فورتھ کالم میں گلاکسیسومز ہیں. فرسٹ آف آل لیٹس ٹاک اباؤٹ دیئر انٹروڈکشن. ہم سب سے پہلے ان کے انٹروڈکشن کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو انٹروڈکشن کے حوالے سے یو کین سین ہیئر دا ورڈ لائسوسوم از ڈیوائڈیڈ فرام ٹو ورڈز. ایکچولی دس از ڈرائیو فرام ٹو ورڈز, ایک لائسو ہے اور دوسرا ہے سوما. لائسو مینس سپلٹنگ اینڈ سوما مینس باڈی. سو نام سے ہی ظاہر ہے دے آر سپلٹنگ باڈیز, مینس دے سپلٹ تھنگز, مینس دے ڈائجسٹ تھنگز, رائٹ. سو یہ چیزوں کو ڈائجسٹ کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ لائسوسومز ایسے آرگنائز ہیں جو کہ اینٹیز کو, جو سبسٹینسز کو, چیزوں کو ڈائجسٹ کریں گے. اور اس کے بعد بھی پروکسیسومز کیا ہے؟ دے آر ماڈیفائڈ اینڈ ہائیلی اسپیشلائز فارم آف دا لائسوسومز. تو یہ ماڈیفائڈ ہائیلی اسپیشلائز فارم لائسوسومز ہی کی ہیں, لیکن ان کو ہم نے سیپریٹ آرگنیلی کیوں لیبل کیا ہے؟ کیونکہ ان کے اندر جو سیٹ آف اینزائمز ہے دیٹ از ڈفرنٹ فرام دوز آف دا اینزائمز پریزنٹ ان دا لائسوسومز. اور اس کے بعد ہمارے پاس تھرڈ کیٹیگری جو ہے یہاں پہ گلاکسیسومز ہے, دے آر اسپیشلائز فارم آف دا پروکسیسوم, لیکن یہاں پہ بھی جو اینزائمز ہیں وہ ڈفرنٹ ہیں لائسوسومز اور پروکسیسومز سے. سو یہ تھا ان کا انٹروڈکشن. اب ہم ان کی لوکیشن کی بات کرتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے جو ہیں بیسیکلی دے آر پریزنٹ ان دا سائٹوپلازم آف دا یوکیریوٹک سیلس, سائٹوپلازم آف یوکیریوٹک سیلس. لیکن اس میں گلاکسیسومز کے لوکیشن کے بارے میں ایک خاص بات یہ ہے کہ دے آر پریزنٹ ان دا سائٹوپلازم آف دا سیڈلنگس آف سیلس آف لپڈ رچ سیڈڈ پلانٹس, اور یہ ٹیمپریریلی اپیئر ہوتے ہیں. یہ ایسے آرگنائز ہیں جو کہ ٹیمپریری آرگنائز ہیں, ٹیمپریری آرگنائز ہیں. ٹیمپریریلی یہ لپڈ رچ سیڈڈ پلانٹس کی سیڈلنگز میں اپیئر ہوتے ہیں. اور ایسا کیوں ہوتا ہے اس کو ہم ابھی آگے چل کے ڈیٹیل سے ڈسکس بھی کرتے ہیں. بہرحال یہ جو ہمارے پاس یہ لائسوسومز اور پروکسیسومز ہیں, یوکیریوٹک سیلز کی سائٹوپلازم میں ہم جنرلی مل جاتے ہیں, لیکن جو گلاکسیسومز ہیں صرف لپڈ رچ سیڈڈ پلانٹس کے سیڈلنگز میں ایٹ دی ٹائم آف جرمینیشن ٹیمپریریلی یہ اپیئر ہوتے ہیں.
उसके बाद भी नेक्स्ट हमारे पास है जी इनका स्ट्रक्चर, और इनका जो स्ट्रक्चर है सभी का तकरीबन वो कंपेरेबल ही है। इसमें जैसे लाइसोसोम है, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स हैं कंटेनिंग हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स। इसके अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं, नाम से ही जाहिर है हाइड्रोलिटिक मीन्स दे एड वाटर एंड ब्रेक। तो इसमें हमारे पास जो एंजाइम्स हैं कौन कौन से हैं, जैसे न्यूक्लियसेस हैं फॉर द डिजेशन ऑफ न्यूक्लिक एसिड्स, लाइपेजेस हैं फॉर द डिजेशन ऑफ लिपिड्स, ग्लाइकोसाइडेजेस हैं फॉर द डिजेशन ऑफ ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स, एंड प्रोटीएजेस एंड पेप्टिडेजेस हैं फॉर द डिजेशन ऑफ प्रोटीन्स एंड द पेप्टाइड्स। सो हमारे पास ये डिफरेंट हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं लाइसोसोम्स के स्ट्रक्चर के अंदर। सो ये बेसिकली मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हैं और इनके अंदर डिफरेंट हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं, और ये जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं वो कौन कौन से हैं, ये न्यूक्लियसेस, लाइपेजेस, ग्लाइकोसाइडेजेस, प्रोटीएजेस एंड पेप्टिडेजेस। और इसी तरह से अब जो स्ट्रक्चर है प्रोक्सीसोम्स का, इसमें मेम्ब्रेन बाउंड ये वेसिकल्स हैं और 0.5 माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है, और इनके अंदर सिर्फ जो एंजाइम्स हैं वो डिफरेंट हैं, जैसे इनके अंदर ऑक्सीडेजिस एंड कैटालेज एंजाइम इनके अंदर प्रेजेंट हैं। सो बेसिक स्ट्रक्चर सेम है जैसा कि लाइसोसोम्स का है, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स हैं लेकिन इनके अंदर जो एंजाइम्स हैं वो डिफरेंट हैं जैसे कि यहाँ पे मेंशनड है। और उसके बाद थर्ड नंबर पे हमारे पास ग्लाइसोसोम्स का स्ट्रक्चर है, तो ग्लाइसोसोम भी बेसिकली मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स हैं लेकिन इसके अंदर जो एंजाइम्स होंगे वो ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल के एंजाइम होंगे। अब ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल बेसिकली क्या है, ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल जो है ये एक ऐसा साइकिल है जो कि लिपिड मेटाबॉलिज्म को कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म की तरफ स्विच कराता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल रन करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है, ख़ासतौर पर लिपिड रिच सीडेड प्लांट्स के सीडलिंग्स में। तो यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि लिविंग थिंग्स के सेल्स के अंदर जो बेसिक मैकेनिज्म है फूड से एनर्जी लेने का, वो कार्बोहाइड्रेट्स को प्रोसेस करने के लिए डिज़ाइंड है, राइट। लेकिन इन लिपिड रिच शेडेड प्लांट्स के अंदर जो फूड स्टोर्ड है वो स्टोर्ड है इन द फॉर्म ऑफ लिपिड्स, और लिपिड्स को डायरेक्टली एनर्जी जनरेशन के लिए यूज़ नहीं किया जा सकता। फॉर एग्जांपल हमने देखा कि एनर्जी लेने के लिए वी हैव टू रन द क्रैब्स साइकिल एंड देन द इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, लेकिन लिपिड्स के साथ हम डायरेक्टली तो ये प्रोसेस नहीं रन कर सकते। सो समहाउ हमें कोई ना कोई मैकेनिज्म ऐसा अडॉप्ट करना पड़ेगा कि हम लिपिड्स को पहले कार्बोहाइड्रेट्स में कन्वर्ट करें फिर उनसे एनर्जी लें, और ऑफ कोर्स लिपिड्स को कार्बोहाइड्रेट्स में कन्वर्ट करने के लिए फिर जो साइकिल रन किया जाएगा वो किया जाएगा ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल। और इस साइकिल को रन करने के लिए एंजाइम्स टेम्परेरली या जो ऑर्गेनेल्स टेम्परेरली अपीयर होंगे इन द सीडलिंग्स ऑफ लिपिड रिच सीडेड प्लांट्स, वो होंगे ग्लाइऑक्सिसोम्स। सो बहरहाल इसके अंदर ये भी मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स ही है लेकिन इनके अंदर जो एंजाइम्स हैं वो ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल के एंजाइम्स हैं, और ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल बेसिकली ये लिपिड मेटाबॉलिज्म को कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म की तरफ शिफ्ट करता है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं फोर्थ नंबर पे इनके फंक्शंस को। सो लाइसोसोम्स के फंक्शंस कौन कौन से हैं, नंबर वन एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, लाइसोसोम्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन मेनी टाइम्स, और उसके बाद फिर ये इवन इंट्रा सेलुलर डाइजेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है खासतौर पर डाइजेशन ऑफ द फेगोसाइटोस पार्टिकल्स, और उसके बाद फिर ऑटोफेगी में भी इन्वॉल्व है यानी कि सेल की सेल्फ ईटिंग में भी लाइसोसोम्स इन्वॉल्व हैं। इसी तरह से डीजनरेशन ऑफ सेल्स ड्यूरिंग स्टारवेशन, राइट, सो सेल्स ड्यूरिंग स्टारवेशन डीजनरेशन सेल्स में भी इन्वॉल्व हैं, और इसी तरह से कुछ जो डेवलपमेंटल प्रोसेसेस हैं कुछ डेवलपमेंटल प्रोसेसेस में भी समहाउ लाइसोसोम्स ये इन्वॉल्व होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे फ्रॉग लार्वा की टेल होती है और एडल्ट फ्रॉग की टेल नहीं होती, तो वो जो टेल की जो रिजॉर्प्शन है उसमें भी समहाउ ऑटोफेगी इन्वॉल्व है, लेकिन वो एक तरह से वो डेवलपमेंटल प्रोसेस ही है। सो वो भी इसका फंक्शन है लाइसोसोम्स का। उसके बाद फिर प्रोक्सीसोम्स की अगर हम बात करें तो प्रोक्सीसोम्स दे आर इन्वॉल्व the synthesis and degradation of H2O2 in cell. अब एग्जाम अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि which of the following organelles are involved in synthesis of H2O2, answer peroxisomes. Which of the following organelles are involved in the degradation of H2O2, and again the best response would be peroxisomes. ठीक है, सो ये H2O2 की सिंथेसिस और डिग्रेडेशन में इन्वॉल्व होते हैं पेरोक्सीसोम्स, और समहाउ जो H2O2 है सेल्स के अंदर ये कई दफ़ा बैक्टीरियल किलिंग वगैरह के अंदर इन्वॉल्व होता है। उसके बाद फिर वी हैव गॉट द ग्लाइसोसोम्स, तो ग्लाइसोसोम्स के फंक्शन क्या है, दे जनरेट एनर्जी, राइट, ब्रेक डाउन ऑफ फैटी एसिड्स टू सक्सिनेट। बेसिकली कह लेंगे ग्लाइसोसोम्स क्या करेंगे, ये फैटी एसिड्स जो कि लिपिड रिच शेडेड प्लांट्स के अंदर फूड स्टोर्ड है लिपिड्स की फॉर्म में, उसमें जो फैटी एसिड्स हैं उसको सक्सीनेट में कन्वर्ट करेंगे, और हमें पता है कि जो सक्सीनेट है ये एक इंटरमीडिएट है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म का, राइट। सो
दे जनरेट एनर्जी फॉर द फॉर्मेशन ऑफ न्यू प्लांट इन जर्मिनेटिंग सीडलिंग्स ऑफ लिपिड रिच सीडेड प्लांट्स. सो जैसे कि कैस्टर बीन है या सोयाबीन है, ये ऐसे ओवरऑल कह लें कि प्लांट्स हैं जिनके जो सीड्स हैं उनमें फूड स्टोर्ड हैं इन द फॉर्म ऑफ लिपिड्स, और उस लिपिड को कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट करने के लिए ग्लाइकोसोम्स ऑन बोर्ड आते हैं, जिसके अंदर जो एंजाइम्स हैं ग्लाइकोजिलेट साइकिल को रन करने के लिए वो फैटी एसिड्स को कन्वर्ट करते हैं टू सक्सिनेट, और फिर ये जो जर्मिनेटिंग प्लांट है ये एनर्जी जनरेट करके अपने प्रोसेसेस के लिए उसको यूज कर सकता है. और उसके बाद फिर इसकी टाइप्स को हम डिस्कस करते हैं. तो लाइसोसोम्स के हमारे पास टाइप्स हैं, प्राइमरी लाइसोसोम्स हैं और सेकेंडरी लाइसोसोम्स हैं. लेकिन जो पेरोक्सिसोम्स और ग्लाइकोसोम्स हैं इनकी कोई खातरखा टाइप्स नहीं है जिनको हम डिस्कस करें. और उसके बाद फिर इनसे रिलेटेड डिजीजेज हैं. सो ये हमारी लास्ट हेडिंग है डिजीजेज. तो लाइसोसोम से रिलेटेड जो है वो टू डिजीज़ हमारी बुक में डिस्कस हैं, जैसे ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 और टे सैक्स डिजीज. सो इन डिजीज़ को आगे चल के हम डिटेल में डिस्कस भी करते हैं. सम हाउ ये लाइसोसोम स्टोरेज डिजीज़ हैं. और उसके बाद पेरोक्सिसोम्स और ग्लाइकोसोम्स के साथ कोई भी खास डिजीज एसोसिएटेड नहीं है. सो उनके बारे में कोई भी डिस्कशन हमारे पास नहीं होगी. डोंट जॉइन एनी ट्रेडिशनल एकेडमी. नेशनल एमडी कैट की तैयारी के लिए ट्रेडिशनल एकेडमी ज्वाइन ना करें. अगर आप ट्रेडिशनल एकेडमी ज्वाइन करने की बजाय ऑनलाइन एकेडमी जैसे कि टॉप ग्रेड है से एंट्री टेस्ट की तैयारी करते हैं तो इससे क्या फायदा होगा? इससे आप 6-8 घंटे डेली बेसिस पे अपनी सेल्फ स्टडी में ऐड कर लेंगे. और याद रखना कि सेल्फ स्टडी ये सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है इन डिटरमिनिंग द सक्सेस ऑफ ए स्टूडेंट इन द नेशनल एमडी कैट. और दूसरे नंबर पे आपकी प्रिपरेशन फास्टर, स्मार्टर और मच बेटर होगी. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अगर आप ऑनलाइन तैयारी करते हैं अकेडमी गए बगैर तो आप 50,000 से लेके 1,00,000 तक तकरीबन अपनी जो कॉस्ट है उसको भी सेव करेंगे. सो ये अब एक फोटोग्राफ आप देख सकते हैं. इसको आप देखें कि ये एट द बॉटम ऑफ दिस फोटोग्राफ ये गॉट द रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. इसमें से ये हमारे पास जी सेल मेम्ब्रेन है और यहाँ पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है. सो न्यूक्लियस से जो मैसेंजर आरएनए आया था वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास आया, वो ट्रांसलेट हुआ विद द हेल्प ऑफ द राइबोसोम्स प्रेजेंट ऑन रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और अल्टीमेटली ट्रांसपोर्ट वेसिकल वो गॉल्जी अपैरेटस के सिस फेस तक गया, फिर मिडिल गॉल्जी से गुजरते हुए ट्रांस फेस तक गया और वहां से फिर वो वेसिकल जो है वो इरप्ट हो गया. अब वेसिकल इरप्ट होकर अल्टीमेटली वो बन गया से लाइसोसोम. अब ये जो लाइसोसोम है जिसने अभी तक फूड पार्टिकल टू बी डिजेस्टेड अक्वायर नहीं किया, हम कहते हैं दिस इज द प्राइमरी लाइसोसोम. अब इधर से आप देखें, जस्ट इमेजिन करें अगर ये एक न्यूट्रोफिल है और ये एक बैक्टीरियल पार्टिकल है तो इसको ये न्यूट्रोफिल इंजेस्ट कर लेगा एंडोसाइटोसिस के जरिए या फेगोसाइटोसिस को कर लेगा. अल्टीमेटली ये जो फूड वैक्यूल बना है इस फूड वैक्यूल के साथ आके लाइसोसोम्स अटैच होंगे. अब वो लाइसोसोम जिन्होंने अक्वायर कर लिया है फूड वैक्यूल को या फूड वैक्यूल के साथ जो एसोसिएट हो गया, हम कहते हैं कि ये क्या है, ये सेकेंडरी लाइसोसोम्स है. दे आर नाउ द सेकेंडरी लाइसोसोम. So, primary lysosome, वो lysosome है जिसने अभी तक food vacuole to be digested acquire नहीं किया, जबकि secondary lysosome ये वो lysosome है जो के food vacuole के साथ जाके associate हो गए हैं. So, secondary lysosomes. Ultimately, lysosomes के अंदर different enzymes हैं जो के bacteria के different components को digest करने की सलाहियत रखते हैं. जैसे bacteria के अंदर जो lipids हैं वो lipases की मदद से, proteins जो हैं वो proteases और peptidases की मदद से, इस तरह से nucleic acids जो हैं bacteria के अंदर वो nucleosidases की मदद से, इसी तरह से इसके अंदर डिफरेंट ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स हैं ग्लाइकोसिडेसिस की मदद से, डिफरेंट एंजाइम्स जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स प्रेजेंट हैं इन द प्राइमरी लाइसोसोम्स उसकी मदद से बैक्टीरियल कंपोनेंट्स वो डाइजेस्ट होंगे और वो डाइजेस्टेड कंपोनेंट्स हैं दे वुड डिफ्यूज इनटू द साइटोप्लाज्म और जो अनडाइजेस्टेड स्टफ होगा दैट वुड बी इजेस्टेड फ्रॉम द सेल वाया द एक्सोसाइटोसिस. इसी तरह से आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि इससे ये एक माइटोकॉन्ड्रिया है और ये डिसरप्ट हो गया था समहाउ. तो इसकी डिसरप्शन के बाद हम ये नहीं चाहते हम इस वर्न आउट या नॉन फंक्शनल माइटोकॉन्ड्रिया को सेल के अंदर स्टोर करें. सो हम इसको भी डिजेस्ट करना चाहते हैं. सो इसको भी एसोसिएट कर दिया जाएगा विद द लाइसोसोम. सो लाइसोसोम के अंदर डिफरेंट एंजाइम्स हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया को भी डाइजेस्ट कर देंगे जैसे कि उन्होंने फूड वैक्यूल के अंदर डिफरेंट पार्टिकल्स के साथ किया था. तो अल्टीमेटली जो डिजेस्टेड मटीरियल है दैट विल डिफ्यूज इन टू द सेल और जो कोई अगर अनडिजेस्टेड मटीरियल होगा दैट वुड बी एक्सोसाइटोज्ड फ्रॉम द सेल. सो इस डायग्राम के जरिए हम दो मेजर लेसन हमने सीखे हैं. नंबर वन, अब ये गौर करें कि जो एंजाइम्स हैं जो कि लाइसोसोम्स के अंदर प्रेजेंट हैं, लाइसोसोमल एंजाइम्स, ऑल द एसिड हाइड्रोलिसिस ऑफ द लाइसोसोम्स, दे आर सिंथेसाइज्ड ऑन द रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम.
बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको कि ये कहाँ पे बने, चूंकि ये डायरेक्टली गोल्जी वेसिकल से लाइसोसोम्स इरप्ट हो रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स आंसर कर देते हैं कि जी ये जो एंजाइम्स हैं ये भी गोल्जी से बने हैं। नो, ये गोल्जी एपरेटस कोई प्रोटीन खुद से सिंथेसाइज नहीं कर सकते। सो जो भी प्रोटीन गोल्जी एपरेटस से प्रोसेस हो रही है, एट द एंड ऑफ द डे वो सिंथेसाइज कहाँ से हुई है? वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के राइबोसोम से सिंथेसाइज हुई है, राइट? सो इसीलिए जो एसिड हाइड्रोलाइसिस हैं ऑफ द लाइसोसोम्स, ये कहाँ से सिंथेसाइज हुए? दे आर सिंथेसाइज फ्रॉम द एंडो राइबोसोम्स ऑफ द रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एक लेसन हमने यहाँ से ये सीखा, और सेकेंड लेसन हमने यहाँ से इस फोटोग्राफ से जो ये देखा है कि वो लाइसोसोम जिसने अभी तक फूड वैक्यूल को अक्वायर नहीं किया वो प्राइमरी लाइसोसोम है, और जिसने फूड वैक्यूल को अक्वायर कर लिया है दैट इज द सेकेंडरी लाइसोसोम। समटाइम्स एग्जाम में डेफिनेशन दे के वो आपसे पूछ लेते हैं कि ये प्राइमरी या सेकेंडरी लाइसोसोम की बात हो रही है, सो यू शुड बी नोइंग दिस फैक्ट। उसके बाद एक क्वेश्चन है हमारे पास, व्हाट इज द बेसिक कॉज ऑफ लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीजेस। यहाँ पे कीवर्ड क्या है भाई? बेसिक कॉज, यानी कि रूट कॉज क्या है लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज का। इसमें ए ऑप्शन है जी अक्यूमुलेशन ऑफ लिपिड्स, बी ऑप्शन है डेफिशिएंसी ऑफ लाइसोसोमल एंजाइम्स, सी ऑप्शन है म्यूटेशन, एंड डी ऑप्शन है फेलियर ऑफ कैटाबॉलिज्म। अब यहाँ पे ये देखें, लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज में अक्यूमुलेशन ऑफ लिपिड्स हो सकती है, लेकिन ये फिर भी हमारा आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये बेसिक कॉज नहीं है। सिमिलरली लाइसोसोमल एंजाइम्स की डेफिशिएंसी भी ऑफकोर्स लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज में होती है, रादर लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज में होती ही एंजाइम्स की डेफिशिएंसी या एब्सेंस है, राइट? ये भी फीचर जरूर है लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज का, लेकिन ये भी बेसिक कॉज नहीं है, लिहाजा ये भी हमारा जवाब नहीं है। हाँ, म्यूटेशन, यस म्यूटेशन इज द रूट कॉज ऑफ ऑल द लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीजेस। ये कैसे है इसको हम भी आगे चल के डिस्कस भी करते हैं। सो बेस्ट रिस्पॉन्स टू दिस क्वेश्चन इज म्यूटेशन। इवन फेलियर ऑफ कैटाबॉलिज्म, ये बात भी ठीक है, लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज़ के अंदर एंजाइम मिसिंग होने की वजह से समहाउ जो डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं उनको ब्रेक डाउन नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से वो कंपोनेंट्स वो सेल्स के अंदर एक्युमुलेट होते हैं और प्रॉब्लम्स कॉज करते हैं। सो फेलियर ऑफ कैटाबॉलिज्म ये भी फीचर जरूर है लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज़ का, लेकिन ये भी रूट कॉज नहीं है। सो बेस्ट रिस्पॉन्स इज म्यूटेशन। अब हम लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज को फर्दर डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। एक और क्वेश्चन है, इन टेसेक्स डिजीज देर इज डेफिशिएंसी ऑफ एंजाइम इन्वॉल्व्ड इन कैटाबॉलिज्म ऑफ विच सब्सटेंस। ए ऑप्शन इज लिपिड्स, बी ऑप्शन इज प्रोटीन्स, सी ऑप्शन इज कार्बोहाइड्रेट्स, एंड डी ऑप्शन इज स्टार्च। एंड द बेस्ट रिस्पॉन्स टू दिस क्वेश्चन इज लिपिड्स। टेसेक्स डिजीज में वो एंजाइम डेफिशिएंट है जो कि लिपिड के कैटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व्ड है, सो आंसर इज अल्फा। सो ये हमारे पास टेबल है इनका, लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज का ये एक टेबल है हमारे पास। सो इसमें मैं आपको इस टेबल की तरफ ओरिएंट करता हूँ। एक्सट्रीम लेफ्ट कॉलम में हमारे पास रिस्पेक्टिव डिजीज है, सेकंड कॉलम में कौन सा लाइसोसोमल एंजाइम मिसिंग है हम उसको डिस्कस करेंगे, थर्ड कॉलम में कौन सी अक्यूमुलेटिंग बॉडी है सेल्स के अंदर, कौन सा मटेरियल इकट्ठा होगा हम इसको डिस्कस करेंगे, और फोर्थ कॉलम में क्लिनिकल फीचर्स को डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके अंदर मैं आपको इससे पहले कि इस टेबल को डिटेल से डिस्कस करूं, मैं कुछ और फैक्ट्स भी आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, और वो ये हैं कि जस्ट इमेजिन कि से ये मेल है, मेल प्रोड्यूसेस स्पर्म, और ये फीमेल है, फीमेल प्रोड्यूसेस एग्स, राइट? जब स्पर्म एग के साथ फ्यूज करेगा अल्टीमेटली यू विल गेट द जाइगोट, यू विल गेट द जाइगोट। अब हमें पता है कि अगर फर्ज करें कि स्पर्म के अंदर या एग के अंदर किसी जीन की कोई म्यूटेटेड जीन प्रेजेंट है, और वो जीन जो है वो किसी ऐसे एंजाइम को कोड कर रही थी जो कि लाइसोसोमल एंजाइम है, और वो जीन अगर डोमिनेंट भी हो जाती है तो वो फिर अल्टीमेटली इस जायगोट में अगर वो डोमिनेंट जीन प्रेजेंट है तो जब ये जायगोट के सेल, जब ये सेल डिवाइड करके इससे एडल्ट लाइक इंडिविजुअल बनेगा तो जिन जिन सेल्स के अंदर वो जीन इंपॉर्टेंट है उन सारे सेल्स के अंदर प्रॉब्लम आ जाएगा। सो रूट कॉज इसका क्या है लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज का? दैट इज द म्यूटेशन। जब गैमेट फॉर गैमेट्स जो है उसके अंदर, गैमेट्स के अंदर कोई ना कोई म्यूटेटेड जीन प्रेजेंट है जो कि समहाउ वो सेल्स के अंदर बाद में जाके एक्सप्रेस हो गई है, और या म्यूटेटेड जीन प्रेजेंट है, एक्सप्रेस अगर नहीं भी हुई इससे तो उससे जो, या जो भी अगर जीन की म्यूटेशन हो गई तो उसका जो रिस्पेक्टिव जो एंजाइम उससे बनना था वो नॉर्मल नहीं बन पा रहा, लाइक जीन म्यूटेटेड है बजाय कि नॉर्मल एंजाइम बने एबनॉर्मल शॉर्ट या ट्रंकेटेड एंजाइम बनता है तो जो कि प्रॉपरली फंक्शनल नहीं है, राइट? सो जो रूट कॉज है इसका लाइसोसोमल स्टोरेज डिजीज का दैट इज द रिलाई ऑन योर ओन टेक्स्टबुक्स एंड talkgrid.bk ओनली। मैंने ओवर लास्ट डेकेड बेतहाशा सक्सेसफुल और फेलिंग स्टूडेंट्स के इंटरव्यूज किए हैं। जो स्टूडेंट्स का मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ फेलियर है
वो ये है कि वो स्कैटर्ड रिसोर्सेज यूज करते हैं, वो बहुत सारी जगहों से एट सेम टाइम तैयारी कर रहे होते हैं। सो ये उनको उनका जो ओवरऑल फोकस है तैयारी के ऊपर उसको ये चीज स्पॉइल कर देती है। हमने topnet.pk प्लेटफॉर्म को आपके लिए इसीलिए बिल्ड किया है कि आपको अपनी टेक्स्ट बुक के अलावा और topnet के अलावा किसी भी और रिसोर्स को कंसल्ट करने का की जरूरत ना हो। सो रिलाय ऑन योर ओन टेक्स्ट बुक्स, आप जिस भी प्रोविंस से हैं, रिलाय ऑन योर ओन टेक्स्ट बुक्स एंड topnet.pk ओनली, क्योंकि आपकी अपनी टेक्स्ट बुक्स के अलावा जितना कुछ भी आपको चाहिए अपने इम्तिहान की तैयारी के लिए वो ऑलरेडी इसमें topnet में मौजूद है। और यहाँ भी मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा कि लास्ट 4-5 इयर्स में 200 से ज्यादा ब्रिलियंट टीम मेंबर्स ने इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया है और इस प्रोजेक्ट को यहाँ तक हम लेके आए हैं कि हजारों स्टूडेंट्स अक्रॉस द कंट्री इससे बेनिफिट ले चुके हैं। म्यूटेशन, अब हम इसको डिस्कस करते हैं लाइसोमल स्टोरेज डिजीज को और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस किस तरीके से आ सकते हैं, हम उनको भी साइड बाय साइड डिस्कस कर लेंगे। इसमें ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 में देखें कि जो एंजाइम मिसिंग है दैट इज अल्फा 1-4 ग्लूकोसाइडेज, नाम से ही जाहिर है कि इसने 1-4 ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज को ब्रेक करना था। तो अगर अल्फा 1-4 ग्लूकोसाइडेज एंजाइम मिसिंग है या ये एंजाइम डेफिशिएंट है या ये एंजाइम नॉन फंक्शनल है, उसके नतीजे में क्या होगा? उसके नतीजे में जो ग्लाइकोजन लाइक मटीरियल है ये रिस्पेक्टिव सेल्स के अंदर एक्युमुलेट होना शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जांपल हार्ट में जब ये एक्युमुलेट होगा यू विल गेट द कार्डियोमेगाली which is enlargement of heart। इस तरह से मसल में जब ग्लाइकोजन लाइक मटेरियल एक्युमुलेट होगा तो मसल वीकनेस होगी और 2 साल में डेथ हो जाएगी उस चाइल्ड की, उस बेबी की जो कि ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 के साथ पैदा हुआ है। उसमें बेसिकली हुआ क्या था, हुआ ये कि समहाउ वो जीन जो कि अल्फा 1-4 ग्लूकोसाइडेज को कोड कर रही थी वो जीन म्यूटेटेड है। उस जीन के म्यूटेटेड होने की वजह से दिस एंजाइम वेंट डाउन और इस एंजाइम ने जहां जहां पे अपना रोल प्ले करना था अब ये रोल प्ले नहीं कर पा रहा, यानी कि इसने ग्लाइकोजन को बेसिकली डाइजेस्ट करना था तो लेकिन ये ग्लाइकोजन को प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा। अब हार्ट में भी ग्लाइकोजन लाइक एंटिटी की एक्युमुलेशन हो रही है और इवन मसल्स के अंदर भी ग्लाइकोजन की एक्युमुलेशन हो रही है और अल्टीमेटली इससे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएंगे, हेल्थ प्रॉब्लम्स उस बेबी को, एंड द बेबी वुड डाई इन अप्रॉक्सीमेटली 2 ईयर्स। और उसके बाद फिर हमारे पास ये सेकंड डिजीज है विच इज़ अ टे-सैक्स डिजीज़। अब टे-सैक्स डिजीज में एक और एंजाइम है जो कि मिसिंग है विच इज़ द हेक्सोजामिनिडेज ए एंजाइम। अब हेक्सोजामिनिडेज ए जो एंजाइम है अल्टीमेटली ये लिपिड डाइजेशन में, लिपिड के कैटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व है। सो इसकी वजह से चूंकि जब ये एंजाइम नहीं होगा, जब ये एंजाइम डेफिशिएंट या मिसिंग होगा तो इससे क्या होगा कि गैंग्लियोसाइड जो कि लिपिड है ये एक्युमुलेट हो गए इन द डिफरेंट सेल्स। अब जो लिपिड्स हैं दे आर क्रिटिकली इंपॉर्टेंट फॉर द ब्रेन, बल्कि आप ब्रेन के बारे में एज एन ऑर्गन सोच भी सकते हैं कि ब्रेन एक ऐसा ऑर्गन है जो कि रैप्ड है इन द लिपिड्स और इवन इसके सेल्स के अंदर भी लिपिड का कॉन्टेंट बहुत हाई है। तो इसमें इसी वजह से ओवरऑल आप कह लें कि टे-सैक्स डिजीज के फीचर्स में क्या क्या आ जाएगा, इसमें ब्लाइंडनेस, अगर बेबी बॉर्न है विद द टे-सैक्स डिजीज, ऐसा बेबी है जिसमें ये वाली हेक्सोजामिनिडेज ए की जीन म्यूटेटेड थी जिसकी वजह से हेक्सोजामिनिडेज ए एंजाइम डेफिशिएंट था, उसकी वजह से लिपिड एक्युमुलेट होंगे जिसकी वजह से उस बेबी में ब्लाइंडनेस हो सकती है, इवन उसके अंदर मेंटल रिटार्डेशन हो सकती है और 2 साल से भी कम अरसे में टे-सैक्स डिजीज में डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे एग्जाम आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा, एग्जाम आपसे पूछ सकता है कि ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 में कौन सा एंजाइम डेफिशिएंट है, ऑफ कोर्स अल्फा 1-4 ग्लूकोसाइडेज। ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 में कौन सी सब्सटेंस एक्युमुलेट हो रही है, आंसर इज ग्लाइकोजन लाइक मटेरियल। आपसे ये पूछ सकता है कि ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 के क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या हैं, तो इसमें ओवरऑल वो लिस्ट आपको प्रेजेंट कर सकता है। सो आपने याद रखना है कि कार्डियोमेगैली या मसल वीकनेस, या इसी तरह से वो आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कार्डियोमेगैली एंड मसल वीकनेस करेक्टराइज विच ऑफ द फॉलोइंग डिजीजेस, तो बेस्ट response to this question would be glycogenesis, right? So इस तरह से एग्जाम क्वेश्चंस फॉर्मुलेट कर सकता है ग्लाइकोजेनेसिस टाइप 2 के बारे में भी और सिमिलर क्वेश्चंस इवन टे-सैक्स डिजीज के बारे में भी जनरेट किए जा सकते हैं। सो इफ यू वांट टू आंसर दिस डिफिकल्ट क्वेश्चंस ऑन योर फाइनल एग्जाम यू नीड टू मेमोराइज दिस टेबल। सो प्लीज ओपन अप द फास्टवे नोट्स फ्रॉम आवर वेबसाइट एंड ट्राई टू मेमोराइज दिस स्टफ फ्रॉम देयर, एंड दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर यू। अगर आप इस टेबल को क्रैम कर लेंगे, मेमोराइज कर लेंगे, answering the questions related to these two complicated diseases would become very easy for you people. मैंने कोशिश की है कि आपकी जो understanding है इन diseases के हवाले से वो मैं develop कर दूँ, लेकिन still at the top of understanding आपको कुछ basic facts की memorization भी required है जो कि recommended है कि आप अपने टेक्स्ट बुक से और फास्ट वे नोट्स से करें। उसके बाद हमारे पास ये क्वेश्चन है, सिंथेसिस ऑफ लाइसोसोमल हाइड्रोलाइसिस अकर इन,
ए ऑप्शन इज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, बी ऑप्शन इज गॉल्जी एपरेटस, सी ऑप्शन इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, डी ऑप्शन इज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। जैसे हमने पहले डिस्कस किया कि जितने भी इलास्टोमर हाइड्रोलाइसिस हैं ये सारे के सारे कहां पे सिंथेसाइज होते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे। सो बेस्ट रिस्पॉन्स टू दिस क्वेश्चन इज अल्फा, एंड दैट्स ऑल अबाउट दिस पर्टिकुलर सबसेक्शन। इस सबसेक्शन में हमने लाइसोसोम्स, परोक्सीसोम्स और ग्लाइसोसोम्स को इन डिटेल डिस्कस किया। सो बहुत फाइन क्वेश्चंस इस एरिया से पूछे जा सकते हैं, और स्टूडेंट्स अमूमन इन ऑर्गेनेल्स को आपस में कंफ्यूज करते हैं, लेकिन मैंने कोशिश की है कि जो हाई यील्ड फैक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड आपकी अंडरस्टैंडिंग और मेमोरी दोनों डेवलप कर दूँ वाइल टीचिंग दिस पर्टिकुलर सबसेक्शन टू यू पीपल। सो आई होप दैट यू हैव एन्जॉयड माई लेक्चर। थैंक यू वेरी मच, मे अल्लाह ब्लेस यू।